السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان موجودا قبل حدوث الأشياء ويبقى بعد فناء الأشياء تفرد بالأول ذي القدم ووصم كل شيء ما داه بالفناء والعدم كما قال عز شانه كل شيء هالك إلا وجهه وكل نفس ذائقة الموت وقال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سبحان من لا يخفى عليه اختلاف النيات ولا يعذب عنه معصية العباد في الخلوات سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى نشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينازع في ملكه ولا يضاد في حكمه يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء ويرحم من يشاء بما يشاء كيف يشاء تعذيبه المسيحين عادل وعف تفضل ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وعلى الهداة المهديين من ركب سفينتهم نجا واهتدى ومن تخلف عنها زل فغرق وهوى أوصيكم عباد الله بالاعتصام بالتقوى فإنه حبل متين وعروة وثقى وبمبادرتكم الموت قبل حلوله وإعداد العمل الصالح قبل نزوله فإنه وارد واقع نازل وإن تفر منه كنتم في بروج مشيدة ألا ألا عباد الله فإنا كل حي في الدنيا إلى فناء وكل مدة فيها إلى انتهاء فما أجبا كيف هذه الغفلة وإنما نحن كرب وقوم من أبناء السبيل سيضرب عليهم طبل الرحيل فيرتهلون عما قليل واصفى الى متى تلقى الرغده ونحن في دار بالبلاء المعفوفه وبالغدر معروفه لا يدوم احوالها ولا يسلم نزال ولا يعيش فيها مذموم والامان فيها معدوم كيف لا تعتبرون واخوانكم قد سلكوا في بطون البرزخ سبيلا وفقدت أجسادهم وأميت أخبارهم أمدا طويلا جيران لا يتناصون وهبا لا يتظاهرون وغربتنا من بيت وحدتنا ومنزل وحشتنا ومحط حفرتنا ومفرد غربتنا ومصيبة معاصر الطلب وعبد السفر وقل الزاد ونفسا إذا سلمنا الأحباء وإلى الملائكة بالغلاظ الشداد وخذنا إنا أحسن الحديث وأبلغ الموعظة كتاب الله آج کی حدیث ہمارے اور آپ کے گیارہویں امام امام حسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام مولا فرماتے ہیں کہ جس اللہ نے روزی کی ضمانت لی ہے پروردگار عالم نے روزی کی ضمانت لی ہے اس روزی کے حصول اور طلب میں ایسا نہ ہو کہ تم کو واجب عمل ادا کرنے سے نہ روک دے کبھی کبھی ہوتا ہے کہ انسان رزق کی تلاش اور چکر میں واجب عمل کو ترک کر دیتا ہے لیکن یقین ہونا چاہیے کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے تمہارا رزق تم تک پہنچ کر رہے گا اسے کوئی روک نہیں سکتا تو ایسا نہ ہو کہ جس چیز کا اللہ نے وعدہ کیا ہے اسی کے لیے ہم
واجبات کو ترک کر دیں، واجبات کو چھوڑ دیں۔ اور دیکھیے دوسرے مقام پہ امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس عزت دار نے حق کو چھوڑ دیا، جس عزت دار نے حق کو چھوڑ دیا، امام فرماتے ہیں وہ ذلیل ہوا، اور جس ذلیل نے حق پر عمل کیا وہ صاحب عزت ہو گیا۔ بس اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو امام کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے عمل سے ہمارے زمانے کے امام کو راضی فرما۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الذی لا الہ الا هو الحلیم الکریم غافر الذنب وقابل التوب وهو الغفور الرحیم، سبحان من سبقت رحمته غضبه وبسط الیدین بالرحمہ، سبحان من لم يكلف نفسا الا دون وسعها وعفا عن السیئات ولم يجاوز بها، سبحان من لا يزداد على معاصي العباد الا كرما وجودا وعلى كثرة الذنوب الا عفوا وصفا، نشهد ان لا اله الا هو العتوف على العباد بجوده والعواد على المذنبين بحلمه، ونشهد ان محمدا نبيه وحبيبه سيد المرسلين، والشفیع المذنبین، بعثه رحمت للعالمین، صلی اللہ علیہ وآلہ الدائین الی سبیل اللہ بالحکمت والموعظت الحسنہ قادت الامم واولیاء النعم ومعادن الرحمہ، اوصیکم عباد اللہ بالتوبت اما سلف من ذنوبکم ولنابد عن الاوزار اللتی اسقل ظہورکم، فإنه تعالى كريم بكم رؤوف، عليكم يقبل اليسير ويعفو عن الكثير، قال الله تعالى وقوله الحق، توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، وقال قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم، الا قد امركم الله فيما كما كتبه بالصلاة على نبيه وحبيبه، فقال تعليما لكم وتشريفا لصفيه، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبينا محمد، وعلى امام المسلمين وقائد الغر المهجلين امير المؤمنين علي بن ابي طالب، وعلى سيدة نساء العالمين وبدة خاتم النبيين سيدتنا فاطمة بنت رسول الله، وعلى الحسن المجتبى، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد،
والحسين الشهيد بكربلا وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي عليهم الصلاة والسلام اللهم صل على مولانا صاحب الزمان صار بذيب الطغيان حاضن ابنة الشرك والنفاق خطبہ جمعہ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ پروردگار عالم اس وقت زیادہ ناراض ہوتا ہے جب انسان امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو کرنا ترک کر دیتا ہے۔ یہ عزیزان گرامی اسلامی قوانین میں سے اور فروع دین میں سے اور قرآن مجید اور آئمہ معصومین نے اس فریضے کے بارے میں بے حد تاکید کی ہے، بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے۔ آج ہمارا یہ عالم ہے کہ کچھ بھی ہو ہم سے کوئی مطلب نہیں، جہاں اس کے اوپر عذاب آئے گا وہیں ہمارے اوپر بھی آئے گا، پھر کیا کرو گے؟ پھر فریاد بھی سنی نہیں جائے گی، پھر انسان گڑ گڑائے گا، پھر انسان فریادی بنے گا، پھر بھی اللہ اس کی فریاد کو نہیں سنے گا۔ دیکھیے عزیزان گرامی، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اسلامی قوانین میں سے دو اہم قانون اور فروع دین میں سے ہیں۔ قرآن کریم اور آئمہ معصومین نے اس فریضے کے بارے میں بہت زیادہ تاکید کی ہے، اور یہ یاد رکھیے کہ امر کا حکم دینا اور نہیں سے روکنا صرف اسلام ہی میں نہیں ہے کہ اسلام صرف اس کا حکم دے رہا ہے، بلکہ دوسرے ادیان آسمانی بھی اپنے تربیتی احکام کو جاری کرنے کے لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا سہارا لیتے تھے۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی تاریخ بہت پرانی ہے، آپ یہ نہ سمجھے کہ ابھی تازہ تازہ ہے۔ ہمارے اور آپ کے پانچویں امام امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام امام فرماتے ہیں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر انبیاء کی روش ہے، نیک کردار افراد کا شیوا اور طریقہ کار ہے۔ یعنی یہ انبیاء کی روش ہے، نیک کردار لوگوں کا یہ شیوا ہے۔ اگر آپ یہ پوچھیں گے کہ معروف کیا ہے منکر کیا ہے، تو تھوڑی سی جھلک دکھا کر آگے بڑھ جاؤں عزیزان گرامی۔ معروف ہر اچھے اور پسندیدہ کام کو کہتے ہیں، ہر اچھے
जो भी अच्छा है और पसंदीदा है उसे मारूफ कहा जाता है। मुनकर हर वो बुरा कि जिसे लोग भी ना पसंद करते हो, शरीयत भी ना पसंद करती हो, समाज भी ना पसंद करती हो, वो मुनकर है। मुनकर हर बुरे और हर नापसंद काम को शामिल है। दीन और अकल की नजर में बहुत से काम पसंदीदा हैं, यानी अकल की भी और दीन की भी नजर में बहुत से ऐसे काम हैं जो हर एक को पसंद है, आपको भी पसंद है, हमें भी पसंद है, अल्लाह को भी पसंद है। मसलन जैसे नमाज, ये पसंदीदा अमल है कि नहीं है? सच बोलना ये अच्छा है कि नहीं है? अगर कोई वादा करे उसे वादा वफा करना चाहिए, किसी से वादा करे तो वादा वफा करना चाहिए, सब्र और इस्तेकामत से काम लेना चाहिए, और ये सब मारूफ चीजें हैं। अब अगर कोई फकीर है, नादार है, मोहताज है तो उसकी मदद करनी चाहिए। अगर कोई कर रहा है तो हर आदमी इसको पसंद करेगा कि नहीं ये काम अच्छा है, ये नेक है, मारूफ है। राह खुदा में इन्फाक करना, राह खुदा में खर्च करना, ये भी मारूफ चीज है, अच्छी चीज है, कौन नहीं पसंद करेगा? हर आदमी पसंद करता है, जो जरा सा भी अकल रखता है वही नहीं पसंद करेगा जो बेअकला होगा, जिसके पास अकल नहीं होगी। और उसके बाद सिला रहम, ये भी मारूफ है, यानी नेकी अच्छी है। सिला रहम के लिए इस्लाम ने कितनी ताकीद की है, बेहद ताकीद की गई है। उसी के मुकाबले में कतअ रहम, जिसे मना किया गया है, सिला रहम की बिना पर इंसान के रिज़्क़ में बरकत होती है, सिला रहम की बिना पर इंसान की उम्र में इजाफा होता है, उसी के मुकाबले में कतअ रहम रिज़्क़ में भी बरकत उठ जाती है, उम्र में भी कमी आ जाती है। और उसके बाद वालिदैन का एहतराम, वालिदैन की इज्जत, वालिदैन का ख्याल रखना, हर आदमी हर समाज इसको पसंद करता है। अगर कोई ऐसा ऐसी औलाद के जो अपने माँ बाप या अपनी माँ को या बाप को ख्याल नहीं रख रहा है, ध्यान नहीं दे रहा है, बुरा भला कह रहा है, उनकी जरूरियात को पूरा नहीं कर रहा है, तो मुझे बताइए कौन ऐसा है कि जिस अमल को पसंद करेगा? ना अल्लाह पसंद करेगा, ना रसूल पसंद करेंगे, ना समाज पसंद करेगा, ना कोई पसंद करेगा। ये सब नेकी है, मारूफ चीजें हैं कि अगर हमारे माँ बाप हैं तो उनका एहतराम करना, उनकी इज्जत करना, उनकी जरूरियात को पूरा करना हमारे लिए जरूरी और लाजिम है। अच्छे अखलाक से पेश आना, अब एक इंसान है अच्छे अखलाक वाला है, एक इंसान है जो बुरे अखलाक वाला है, बताइए दोस्त किसके ज्यादा होंगे, चाहने वाले किसके ज्यादा होंगे, करीब किसके ज्यादा होंगे? वो के जो बाखलाक है। लेकिन उसी के मुकाबले में जो बदअखलाक है, जो नेक नहीं है, जो जिसका किरदार अच्छा नहीं है, कोई पसंद नहीं करेगा, कोई पसंद नहीं करेगा। और इल्म, इल्म को कौन नहीं दोस्त रखता? जो इल्म का दुश्मन होगा वही दोस्त नहीं रखेगा, इल्म को हर आदमी दोस्त रखता है। और उसके बाद हम और आप कहीं ना कहीं रहते हैं, हमारे पड़ोस में भी कोई रहता है, तो आदिजाने गिरामी अगर पड़ोसी पड़ोसी का ख्याल रख रहा है, आप जिस जगह रह रहे हैं बहुत अच्छे अंदाज से रह रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से रह रहे हैं, अखलाक के साथ रह रहे हैं, तो मुझे ये बताइए कि आपका किरदार, आपका अखलाक उन पड़ोसियों के ऊपर असरअंदाज नहीं होगा? यकीनन होगा, जिसकी वजह से आपका एहतराम करेंगे, आपकी इज्जत करेंगे, आपकी इज्जत बढ़ेगी। लेकिन उसी के मुकाबले में अगर पड़ोसियों के साथ बदसलूकी से पेश आया जाए, उनके साथ उसने सलूक से पेश ना आया जाए, तो फिर हमारे किरदार पर भी हर्फ आएगा कि नहीं आएगा? और इसी तरीके से तमाम चीजें हैं कि जो इस्लाम ने मारूफ करार दिया, अगर उसे इंसान अंजाम दे रहा है, हर आदमी उसे अच्छी निगाह से देखता है, इस्लाम भी अच्छी निगाह से देखता है, समाज भी अच्छी निगाह से देखता है, चाहे वो मुसलमान हो चाहे मुसलमान ना भी हो। कोई जरूरी नहीं है कि मुसलमान ही है तो भी अच्छी निगाह, हर इंसान जो भी साहिब अकल है वो अच्छी चीज को अच्छा कहता है। लेकिन उसी के मुकाबले में कुछ चीजें हैं जो मुनकर हैं, जो नापसंदीदा चीज है, जो हम भी नहीं पसंद करेंगे, आप भी नहीं पसंद करते, खुदा और रसूल भी नहीं पसंद करता, समाज भी नहीं पसंद करता। अब इंसान ये बताइए कि एक इंसान है जो नमाज को तर्क कर रहा है, नमाज को छोड़ रहा है, कोई अच्छा कहेगा है? कोई उसे कहेगा भाई बहुत अच्छा काम कर रहे हो? नहीं करेगा ना। रोजाना रख रहा हो, अगर रखने की ताकत और कुव्वत है तो नहीं रख रहा है, हर आदमी कहेगा गलत कर रहा है,
हसद ये मुनकर में से है। इंसान एक दूसरे से हसद कर रहा है। देखिए हसद करने वाला नुकसान में होता है, जिससे हसद किया जाता है वो नुकसान में नहीं है। हसद करने वाला ऐसे जलता है जैसे लकड़ी आग में जल जाती है, तो क्या फायदा अपने शरीर को जलाना, अपने दिमाग को खपाना है कि नहीं। और कंजूसी जो मुनकिर में से है, यानी इस्लाम कंजूसी को पसंद नहीं करता, समझिया। हम बहुत बड़े कंजूस, ना खाते हैं ना खाने देते हैं। झूठ बोलना ये अच्छी चीजों में से नहीं। अब एक इंसान है जो मुतकब्बिर बन गया, तकब्बुर आ गया उसके अंदर, किसी के भी सामने अगर ये बात की जाए कि फला आदमी मुतकब्बिर हो गया है, तो कोई भी इंसान ये नहीं कहेगा कि बहुत अच्छा है। ये सब वो चीजें हैं कि जो निगाह है परवरदिगार में, निगाह है रसूल में, निगाह है इमाम में, लोग और समाज की निगाह में ये नापसंदीदा चीज है। हमारे अंदर ये अगर ये बीमारी हो तो हम कभी भी अल्लाह से करीब नहीं हो सकते। अगर ये बीमारी है तो हमें दूर करना पड़ेगा, अगर इस बीमारी का हमें इलाज करना पड़ेगा। और अगर कोई इंसान है जो माले यतीम खा रहा है, कोई कहेगा वो अच्छा है नहीं ना। और अगर कोई है कि जो जालिम की हिमायत कर रहा है, जानता है कि ये जालिम है, जानता है कि ये जुल्म कर रहा है, जानता है कि लोगों के हकूक को छीन रहा है, फिर भी अगर कोई उसकी हिमायत कर रहा हो, फिर भी उसका साथ दे रहा हो, तो कोई कहेगा कि नहीं बहुत अच्छा आदमी है नहीं ना। अधिकारी जब ये तमाम चीजें छोड़ दी जाएंगी, मुनकिर को बिल्कुल नहीं समझा जाएगा, मारूफ को मारूफ नहीं समझेगा, तो क्या होगा? उस वक्त अल्लाह का अजाब नाजिल होगा, उस वक्त कहर इलाही नाजिल होगा। जब कहर इलाही नाजिल होगा तो आप ये नहीं कह सकते अरे मैं तो नमाज पढ़ता था, मैं तो रोजा रखता था, मैं तो नेक अमल कर, बात जरूर करते थे, इसमें शक नहीं है, दो राय नहीं करते थे, मगर कभी कहा कि फला ये काम ना करो। इसीलिए अल्लाह ने गुज़िश्ता उम्मतों के वाकयात को कुरान मजीद में रखा है, जगह दी है, पढ़ो और पढ़ने के बाद इबरत हासिल करो। ऐसा नहीं है कि कुरान किसी एक जमाने के लिए मखसूस है, ऐसा नहीं है कुरान किसी एक सदी के लिए मखसूस है, कयामत तक के लिए आने वाली नस्लों के लिए कुरान सबके लिए नमूने अमल है। जो भी कुरान ने, वरना फिरौन के तस्करे को कुरान में रखने की क्या जरूरत थी, कौम शुएब के, कौम हूद के तस्करे को रखने की क्या जरूरत थी, हामान और शद्दाद और फिरौन के तस्करे को रखने की क्या जरूरत थी, कोई जरूरत नहीं थी। क्या फायदा? कोई फायदा नहीं है। लेकिन रखा इसीलिए है कि हर जमाने में लोग आएंगे। अल्लाह फिरौन किसी का नाम है कि नहीं? फिरौन किसी का नाम नहीं है। ये जो हम जिसको हम फिरौन भी कहते हैं, जिसका कुरान ने तस्करा भी किया, उसका नाम ही फिरौन नहीं है, बल्कि वो अदाएं वो सिफतें जिसके भी अंदर पाई जाए वो अपने जमाने का फिरौन है कि नहीं। ये किसी के लिए मकसूद नहीं है जरिग्राम। और उसके बाद जालिम की हिमायत, गलत काम, और उसके बाद है कि जो अल्लाह का कहर नाज़िल होता है, अल्लाह का अज़ाब नाज़िल होता है, वो महंगा बेचना, सामान को महंगा बेचना, जो आम तौर से कीमत है उससे कई दुगना इंसान जो है फायदा और मुनाफा ले रहा है और मजबूरी का फायदा उठा रहा है, ये भी मुनकरात में से है, इसे कोई पसंद नहीं करेगा। अजीजा अगर अभी बहुत अहमियत दी गई है, जब इस फरीजे को छोड़ दिया जाएगा ना, फिर अजीजा अगर अभी बड़ी मुश्किल हो जाएगी। देखिए कुरान मजीद सूरह तौबा आयत नंबर 71, परवरदिगार आलम फरमाता है कि मोमिन मर्द और मोमिन औरतें आपस में एक दूसरे के वली और मददगार हैं, एक दूसरे के वली और मददगार हैं, एक दूसरे को नेकियों का हुक्म देते हैं और बुराइयों से रोकते हैं। अब अगर कोई बुराई कर रहा हो मैं ना रोक रहा हूं, अगर कोई बुराई कर रहा आप नहीं रोक रहे हैं, तो मददगार होंगे नहीं है ना, नेकियों को हुक्म देने वाले हैं नहीं है ना। अज़ीज़ा गिरामी ये बहुत अहम फरीजा है। अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम एक तरफ अमर बिल मारूफ और नहय अनिल मुनकर है और दूसरे तरफ इस्लामी अहकाम और भी हैं, है कि नहीं।
اب دیکھیے مولا کیا فرماتے ہیں کہ ان دو الہی فریضوں کا یعنی امر اور نہیں، ان دو الہی فریضوں کا دوسرے اسلامی احکام سے مقایسہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں، یاد رکھو جملہ اعمال خیر میں جہاد راہ خدا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے مقابلے میں وہی حیثیت رکھتے ہیں جو ایک گہرے سمندر میں لعاب دہن کے ذرات کی حیثیت ہوتی ہے۔ لعاب دہن کے ذرات کی حیثیت سمندر میں ڈال دو پتا چلے گا؟ نہیں پتا چلے گا۔ دوسرے احکام ایسے ہی ہیں اس کے مقابلے میں۔ اور پھر پیغمبر دیکھیے کتنی خوبصورت مثال دیتے ہیں معاشرے کی، کہ اگر ہم معاشرے میں ایک دوسرے کی برائیوں کو دیکھیں اور چشم پوشی کرتے رہیں، اگر ہم ایک دوسرے کو غلط دیکھیں اور اس کو نہ ٹوکیں، تو یاد رکھیے سب غرق ہو جائیں گے، سب ڈوب جائیں گے، سب فنا ہو جائیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ جو برائی کر رہا وہی فنا ہوگا، ایسا نہیں ہے کہ جو غلط کر رہا وہی فنا ہوگا۔ سب بہترین مثال دی ہے پیغمبر اسلام فرماتے ہیں، کتنی بہترین خوبصورت مثال دی ہے معاشرے میں۔ معاشرے کو ایک کشتی سے تشبیہ دی ہے۔ کشتی کاہے کے لیے ہوتی ہے؟ کشتی پار ہونے کے لیے ہوتی ہے نا، نجات کے لیے ہوتی ہے۔ بہترین مثال ہے، سنیے، ایک کشتی سے تشبیہ دیتے ہوئے فرماتے ہیں، اگر کشتی میں سوار افراد میں سے، یعنی چند لوگ کشتی میں سوار ہیں، اور کوئی یہ کہے کہ کشتی میں میرا بھی حق ہے، بھائی اس کا بھی حق ہے، وہ بھی بیٹھا ہے، لہذا میں اس میں سوراخ کر سکتا ہوں، اور دوسرے مسافرین اس کو اس کام سے نہ روکیں، تو یہ اس کا کام سارے مسلمانوں کی ہلاکت اور بربادی کا سبب بنے گا۔ کشتی پہ بیٹھا ہوا ہے، بھائی میرا بھی حق ہے، میں جو چاہوں کروں۔ معاشرے کو بالکل کشتی سے تشبیہ دی ہے، جو چاہوں کروں، آپ کون ہوتے ہیں میرے، آپ کون ہیں، میں تو سوراخ کر سکتا ہوں۔ سوراخ کریں گے تو کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ پانی بھر جائے گا۔ پانی بھر جائے گا تو کیا ہوگا؟ کشتی ڈوب جائے گی۔ یہ کشتی ڈوب جائے گی کیا ہوگا؟ سب کے سب غرق ہو جائیں گے، سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے۔ اس لیے کشتی کے غرق ہونے سے سب کے سب، کشتی غرق ہوگی تو سب کے سب ڈوب جائیں گے، سب کے سب ختم ہو جائیں گے، ہلاک ہو جائیں گے۔ اور اگر دوسرے افراد اس شخص کو روک دیں، دوسرے افراد اس شخص کو روک دیں، نہیں تم اس کام کو نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے، روک دیں، تو کیا ہوگا؟ وہ خود بھی نجات پائے گا اور کشتی میں سوار افراد بھی نجات پا جائیں گے۔ تو اب اگر ہم برائی کو دیکھیں اور برائی کو روک دیں، ٹوک دیں، تو اللہ کا جب عذاب آئے گا تو وہ بھی بچ جائے گا، ہم بھی بچ جائیں گے۔ لیکن اگر نہ ٹوکے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ عذاب الہی جب آئے گا تو وہ بھی جائے گا اور ہم بھی جائیں گے۔ تو عزیزان گرامی، یہ فریضہ بہت اہم فریضہ ہے۔ اس کے لیے ایسا نہیں کہ میں کیوں کہوں، مجھ سے کیا مطلب، نہیں، سب سے مطلب ہے۔ اور دیکھیے اسلام جو ہے نا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر صرف انسانوں کے لیے نہیں کہتا کہ بس انسان ہے اس کے لیے کہو، انسان ہے اس کے لیے حکم دیتا ہے، نہیں عزیز علی گرامی، بلکہ جانوروں کے سلسلے میں بھی اس کی اہمیت کو دیتا ہے۔ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بنے اسرائیل، بنے اسرائیل میں ایک بوڑھا شخص جو نماز میں مشغول تھا، اس کی نگاہ دو بچوں پہ پڑی، کیا دیکھا کہ دو بچے ہیں جو ایک مرغ ہے اس کے پر کو نوچ رہے ہیں، نوچ رہے ہیں، اور یہ عابد صاحب ان بچوں کو روک نہیں رہے ہیں بلکہ اپنی نماز اور اپنی عبادت میں مصروف ہیں۔ اللہ نے جب دیکھا تو کیا کہا معلوم ہے؟ اسی وقت زمین کو حکم دیا، زمین کو حکم دیا کہ تو اس بندے کو نگل جا، نکل جا۔ زمین پھٹی، بندہ زمین کے اندر چلا گیا۔ عزیزان گرامی، اگر سماج میں برائی ہو، سماج میں غلط چیز ہو، رائج ہو رہی ہو یا داخل کی جا رہی ہو اور ہم نہ ٹوکیں، تو عزیزان گرامی عذاب الہی سے ہم بچ نہیں سکتے۔ اور عزیزان گرامی، قرآن کریم نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی اہمیت کو بیان کرنے کے لیے
उन कौमों की हलाकत को दलील के तौर पर पेश किया है। जो पहले कौमें हलाक हुई हैं, जो कौमें पहले गर्क हो गई हैं, अजाब इलाही उनके ऊपर आ गया है। क्यों हलाक क्यों हुए, गर्क क्यों हुए? उसका नतीजा यह था कि उन लोगों ने अमर बिलमारूफ और नहीं यानी मुनकर को भुला दिया था, फरामोश कर दिया था। कुछ भी हो बुराई, हम अपने को बचाए रखें, हम अपने को बचाए रखेंगे तो हम बच जाएंगे। यह तस्वूर बिल्कुल गलत है, गलत है। अगर जब अजाब आएगा तो जहां वो गुनहगार जाएगा हम भी आ जाएंगे लपेट में। बनी इसराइल ने जब इस फरीजे को छोड़ दिया तो उनके ऊपर ईसा की लानत, उनके ऊपर जनाबे दाऊद की लानत। अब अजीजा ने कहा आप ये बताइए कि इस फरीजे को छोड़ने की वजह से अल्लाह के नबी ने उनके ऊपर लानत भेजी, ईसा अलैहिस्सलाम ने लानत भेजी, दाऊद अलैहिस्सलाम ने लानत भेजी। अगर किसी जमाने में कोई अमर बिलमारूफ और नहीं अनिल मुनकर को छोड़ दे तो इंसाफ से बताइए दाऊद और ईसा के लानत का मुस्तहिक होगा या नहीं होगा? बस बात को खत्म करते हुए, चूंकि वक्त हो रहा है, अमर बिल्कुल मारूफ और नहीं मुनकर को जिंदा करने वाला जमीन पर कैसा है मालूम है? पैगंबर फरमाते हैं जो अमर बिल्कुल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करने वाला है वो जमीन पर खुदा का नुमाइंदा है। नुमाइंदे की कम हैसियत होती है? खुदा का नुमाइंदा और पैगंबर और किताब का जानशीन है। जो भी इस जमीन पर अमर बिलमारूफ और नहीं अनिल मुनकर करने वाला है वो नुमाइंदे पैगंबर, अल्लाह का नुमाइंदा पैगंबर और किताब खुदा का जानशीन है। अब आप देखिए दीजिए ग्रामीण जनाब शोएब जिनकी कौम नाफरमानी की वजह से अजाब इलाही में मुब्तला हुई। अंबिया अलैहिस्सलाम का क्या काम था? अंबिया अलैहिस्सलाम का यही काम था कि भटके हुए इंसानों को राह रास्त पे ले आना, भटके हुए इंसानों को राह रास्त पे ले आना, गलत रास्ते पे चलने वालों को सीधे रास्ते पे ले आना, ये इनका काम था। कोशिश यही रहती थी कि हिदायत पाए, बुत परस्ती से निकलकर तौहीद परस्ती और बाइज्जत जिंदगी गुजारें। लेकिन अजीजाने गिरामी जब नबी के कहने को नहीं मानेंगे, जब नबी के फरमान की अहमियत नहीं देंगे तो नतीजा क्या होगा? नतीजा यही होगा कि अल्लाह का अजाब आएगा, और जब अल्लाह का अजाब आएगा तो फिर कोई बचाने वाला नहीं होगा। अजीजाने गिरामी आप देखिए कि जनाबे शोएब के कौम के लोगों में क्या बुराई थी। पूरी में ये दो तीन बुराई बयान करके बात को खत्म कर रहा हूं। बुराई जिसकी वजह से नबी मना करते थे, पैगंबर मना करते थे कि देखो ये काम ना करो, ये काम ना करो, नहीं तो अल्लाह का अजाब आ जाएगा, लेकिन मानने के लिए तैयार नहीं होते थे। देखिए उनमें बुराई जो सबसे बड़ी बुराई थी वो ये कि जब वो लेन और देन करते थे ना, लेना देना, उस पर खयानत करते थे, खयानत करते थे, और उसके बाद धोखा देते थे, धोखाबाजी करते थे, नाप तौल जब भी किसी को देते थे ना तो नाप तौल में कमी करते थे। अभी कभी होता है कि नापने की चीज तो होती है, बिल्कुल देखने में तो बिल्कुल वही लगता है, लेकिन उसमें कारीगरी की होती है कि जो कुछ आता है वो कभी कभी कम आता है, तो नाप तौल में कमी करते थे, जिसकी वजह से अल्लाह का अजाब आया। नबी समझाते रहे नहीं भाई ये गलत है, गलत है भाई, तुम पूरा पैसा ले रहे हो ना, पूरा माल दो, पूरा सामान दो, ये कमी किस बात की? अगर कमी करोगे तो अल्लाह का अजाब आएगा, लेकिन नहीं मान रहे थे, तैयार नहीं कर रहे माने को। खरीदो फरोख्त में भी खयानत करते थे, हत्ता के आलम ये था कि उनकी खयानत का कि जो उस जमाने में दिरहमो दिनार चलते थे ना, सिक्का जो सोने चांदी का, उसमें भी न जाने कैसे वो खयानत कर लेते थे। इतने बड़े शातिर थे वो सब कि वो जो सिक्का राज था उसमें भी कमी कर देते थे, सोने का रहता था या चांदी का रहता था उसमें भी कमी कर देते। पैगंबर मना करते थे मगर वो मानने के लिए तैयार नहीं होते थे, और ये काम उस जमाने में आम हो गया था, यानी अब कोई उसको बुरा कहता नहीं था, अब बुराई को बुराई नहीं समझता था, जिसका नतीजा यह हुआ अज़ीज़ान-ए-गिरामी कि अल्लाह का अजाब आ गया।
अब अगर हमें और आपको अल्लाह के अजाब से बचना है तो अज़ीज़ाने गिरामी हमें हुक्म परवरदिगार आलम के ऊपर अमल करना है। बस बात को ख़त्म करते हुए दो तीन बातें आपकी खिदमत में अर्ज करूँ कि देखिए मस्जिद अल्लाह का घर है, जो जिसका नजिस करना ये सही नहीं है। लिहाजा जब भी इंसान बाहर से आए तो कम से कम अपने पैर को देख ले, अपने लिबास को देख ले, कहीं नजासत तो नहीं लगी है, कहीं कोई चीज़ तो नहीं लगी है, अगर लगी है तो उसे पाक कर ले, ताहिर हो जाए, तब मस्जिद के अंदर दाखिल है, वरना मस्जिद का नजिस करना जायज़ नहीं है, हराम है। दूसरे, मस्जिद में जब भी इंसान नमाज पढ़ने के लिए आए, चूँकि आज के ज़माने में ऐसा आलमिया है, दौर है कि कल तक लिबास मुख्तसर लिबास कोई और पहनता था, अब हम में भी राइज हो गया है, हम भी मुख्तसर से पहनने लगे, जिसकी वजह से नमाज पढ़ने में जो गड़बड़ी होती है वो आप मुझसे बेहतर समझते हैं। लिहाजा हर नमाज पढ़ने वाला अपने लिबास को पहले देख ले कि हम कौन सा लिबास पहन के आए हैं, हम नमाज जमात में जा रहे हैं, हम मस्जिद में जा रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस नमाज में जब हम मस्जिद में जाएं और नमाज पढ़ें तो कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारा जिस्म खुल जाए। वो जगह के जहां शरीयत ने देखने के लिए हराम करार दिया है, बहरहाल इस सब का ख्याल रखना ज़रूरी और लाजमी है। बस चूंकि वक्त नहीं है, दो चार बातें और थी मगर वो सबको छोड़ दे रहा हूँ, चूँकि रबीउल अव्वल की आज पहली तारीख है और 8 रबीउल अव्वल हमारे और आपके 11वें इमाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत की तारीख है। अट्ठाईस साल की उम्र में इमाम दर्जे शहादत पर फायज हुए और इमाम अलैहिस्सलाम अपने वालिद बुजुर्गवार के जवार में समर्रा में दफन हुए हैं। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के हरम मुबारक पर 2 मरतबा हमला हुआ है, इमाम के रौज़ा मुबारक को 2 मरतबा दहशतगर्दों के हाथों मिसमार हुआ है। पहला हमला 22 फरवरी 2006 को हुआ और दूसरा हमला 16 महीने के बाद 13 मई 2007 को किया गया। लेकिन अज़ीज़ाने गिरामी, हमला करने वाले, मिसमार करने वाले खुद मिसमार हो गए, खुद खत्म हो गए, खुद फना हो गए, लेकिन जिसके रोज़े को मिसमार कर रहे थे आज उनका रोज़ा आसमान से बातें कर रहा है कि नहीं। दुनिया महवे हैरत है कि जिसको हम दबाना चाहते हैं, जिसको हम ख़त्म करना चाहते हैं, तुम क्या ख़त्म कर पाओगे? जिसको खुदा बाकी रखे उसे कोई नहीं मिटा सकता, जिसको खुदा रखता है उसे कोई नहीं मिटा सकता। तो अज़ीज़ाने गिरामी, आने वाली तारीख जो 8 रबीउल अव्वल हमारे और आपके इमाम की शहादत की तारीख है और अय्याम अज़ा की आखिरी दिन भी है, लिहाजा अज़ीज़ाने गिरामी मुहर्रम ख़त्म हो रहा है, 2-4 दिन और बाकी रह गए हैं। पूरे 2 महीने 8 दिन हमने मुहर्रम और अज़ादारी सैयदुश्शुहदा मनाया, लेकिन जब फुर्सत मिले, जब मौका मिले, जब वक्त मिले तो ज़रा तन्हाई में बैठकर ये सोचना कि हमने इस मुहर्रम से क्या लिया। अगर हमारे अंदर तब्दीली आ गई है, अगर हमारे अंदर कुछ बुराइयां थी जो दूर हो गई हैं, हम नेकियों से करीब हो गए हैं, अल्लाह से करीब हो गए हैं, तो समझ जाना चाहिए कि इस मुहर्रम से हमें फायदा पहुंचा है। मुहर्रम तब्दीली का नाम है, मुहर्रम इनकलाब का नाम है, मुहर्रम बदलाव का नाम है। अगर हमारे अंदर बदलाव आया है, तब्दीली आई है, हम पहले जैसे थे वैसे नहीं रह गए, बहुत बल्कि उससे बेहतर हो गए हैं, तो समझ जाना चाहिए कि इस मुहर्रम से हमें बहुत फायदा मिला, वरना इस मुहर्रम में कोई कमी नहीं है। हमें अपनी कमी ढूंढनी चाहिए कि हमारे अंदर क्यों तब्दीली नहीं आई, कौन सी ऐसी चीज है कि जो माने है, कौन सी ऐसी चीज है कि जो रुकावट है कि हमारे अंदर तब्दीली नहीं आ रही है। हमें गौर करना है, हमें फिक्र करना है, हमें सोचना है। बस मालिक की बारगाह में दुआ कर रहा हूं कि परवरदिगार मोहम्मद और आले मोहम्मद का वास्ता हमारी इस मुख्तसर सी इबादत को कबूल फरमा। परवरदिगार मोहम्मद और आले मोहम्मद का वास्ता हाजरीन नमाज जुमा की तमाम मुश्किलात को आसान फरमा। परवरदिगार मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता हमारे दरमियान मोहब्बत और इत्तेहाद पैदा फरमा।
परवरदिगार मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, जो बीमार है उन्हें शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। परवरदिगार मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, जिन लोगों ने दुआ के लिए कहा मेरे मालिक मेरे माबूद, उनकी दुआओं को कबूल फरमा। परवरदिगार मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है मेरे मालिक मेरे माबूद, जो बे औलाद है उन्हें औलाद सालेह अता फरमा। मेरे मालिक मेरे माबूद, जिनकी औलादें हैं उनकी हिफाजत फरमा। हमारे औलादों को आले मोहम्मद के बताए हुए रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमा। हमारे अमल से हमारे जमाने के इमाम को राजी फरमा। परवरदिगार हमारे गुनाहाने कबीरा और सगीरा को माफ फरमा। मेरे मालिक मेरे माबूद, रोज जुमा है ए मेरे मालिक मेरे माबूद, हमारे मरहूमीन जो इस दुनिया से गुजर गए हैं मेरे मालिक, उनकी मगफिरत फरमा, उन्हें जवार रहमत में जगाए इनायत फरमा। मेरे मालिक मेरे माबूद, अफगानिस्तान और पाकिस्तान और दूसरे ममालिक के शियों की हिफाजत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमा और मोमिनीन और मुस्लिमीन की हिफाजत फरमा। परवरदिगार तेरी बारगाह में आखिरी दुआ है मेरे मालिक, खुसूसी दुआ है कि अपने आखिरी हुज्जत हजरत हुज्जत के ज़हूर में ताजील फरमा, उनके असहाब अंसार में शुमार फरमा। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم